उल्लासनगर न्यूज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। वर्ल्ड हियरिंग डे के उपलक्ष्य में उल्लासनगर 3 स्थित हियरिंग वेल स्पीच एंड हियरिंग क्लिनिक में फ्री हियरिंग टेस्ट कैंप का आयोजन किया गया, जहां पर कई लोगों ने इस कैंप का लाभ लिया। आइए लेते हैं इस बारे में अधिक जानकारी एडोलॉजिस्ट डिम्पल सतीश कुकरेजा जी से।
यहाँ उल्लासनगर के शहर में हियरिंग वेल क्लिनिक में, जो कि अशोक अनिल थिएटर के आगे बंधन बैंक के बाजू में हमारा फर्स्ट ऑडियोलॉजी क्लिनिक है। आज जैसा कि आपको पता होगा कि आज वर्ल्ड हियरिंग डे है। इस दिन पे हमने सभी लोगों के लिए यहाँ पे फ्री हियरिंग टेस्ट रखा है, जिसमें हम उनको हेल्प करेंगे उनका हियरिंग जानने में, उनकी सुनने की क्षमता कितनी है, और उनको हेल्प करेंगे कि उनका हियरिंग और कैसे अच्छा रह सकता है, जैसे कि वो आगे ख़राब ना हो। आज के दिन पे हम छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक सभी का हियरिंग टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट में रखेंगे, और अगर उनको हेल्प चाहिए जैसे कि हियरिंग एड्स में, तो वो भी हम उनको आज के दिन पे कंसेशनल रेट्स पे दे रहे हैं। हमारे पास यहाँ पर सभी तरीकों के हियरिंग एड्स अवेलेबल हैं, जो कि डिजिटल हियरिंग एड्स हम बोलते हैं, और छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक सभी का हियरिंग टेस्ट यहाँ पे होगा। छोटे बच्चों के लिए 0 to 1 मंथ्स का न्यूबॉर्न हियरिंग टेस्ट, OE टेस्ट जिसको बोला जाता है, वो हम फ्री ऑफ कॉस्ट में कर रहे हैं, और बड़ों के लिए हियरिंग टेस्ट जो है, जिसको हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री बोलते हैं, वो भी हम कर रहे हैं। प्योर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट जो है वो साउंड प्रूफ रूम में किया जाता है। उससे क्या होता है कि हमें जो भी हमारा हियरिंग टेस्ट है वो एक परफेक्ट रिजल्ट देता है, जिसमें एनवायरमेंटल साउंड कुछ भी डिस्टर्ब नहीं करता। तो वो टेस्ट काफ़ी रिलायबल टेस्ट है, जिससे हमको पता चले कि हमारा हियरिंग सेंसिटिविटी लेवल कितना है, और अगर हियरिंग लॉस है तो वो कितना परसेंटेज है और किस रीज़न के वजह से है। तो मैं आज कोशिश करूँगी मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे उनके हियरिंग हेल्थ अवेयरनेस के लिए उनको हेल्प कर पाऊँ, और मैं उनको यहाँ पे सर्विस दे पाऊँ। थैंक यू। यहाँ हियरिंग वेल क्लिनिक में, जो कि फर्स्ट ऑडियोलॉजी क्लिनिक है, यहाँ पर सभी टेस्ट की जाती है, जैसे कि हियरिंग टेस्ट, प्योर टोन ऑडियोमेट्री। ये टेस्ट सभी बड़ों के लिए, बुजुर्गों के लिए की जाती है, और OE टेस्ट, जैसे कि न्यूबॉर्न बेबी, जब बच्चा पैदा होता है तो हमें ये कंफर्मेशन होना ज़रूरी है कि मेरे बच्चे को हियरिंग लॉस है कि नहीं है, तो हम ये टेस्ट करते हैं। और बेरा टेस्टिंग, जो हमको पता चलता है कि मेरे बच्चे का जो कान का नस है वो बराबर से डेवलप हुआ है कि नहीं। और इम्पिडेंस टेस्ट, इम्पिडेंस में हमको ये पता चलता है कि जो कान की हड्डियां हैं वो बराबर से फंक्शन कर रही हैं कि नहीं, जिसको हम मिडिल ईयर टेस्टिंग कहते हैं। ये सभी टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल हैं। अभी तक के आज के कैंप में हमारे पास यहाँ पे 50 रजिस्ट्रेशंस अभी तक हो चुके हैं। तो मैं आप सबसे यही बोलूँगी कि जितना हो सकता है आज के दिन का यहाँ पे लाभ लें, और सभी के सभी लोग यहाँ पे आके टेस्ट करवा के लें। थैंक यू। इसके लिए आया था, मुझे यहाँ की ट्रीटमेंट बहुत अच्छी लगी, और मुझे गाइडेंस बरोबर किया मैडम ने, मुझे उसका सजेशन किया। मैं आप सब शहरवासियों से विनती करता हूँ कि यहाँ पर आप टेस्ट से आए, डॉक्टर बहुत अच्छे हैं। आपको कोई भी कान का प्रॉब्लम होगा, आपको उसका सॉल्यूशन बताएंगे और उसका अच्छा ट्रीटमेंट करेंगे। मैं शहरवासियों से हाथ जोड़कर धन्यवाद करता हूँ कि आप यहाँ ज़रूर आए, अपने कान की टेस्ट करवाएं। थी मुझे 1.5 साल से बहुत प्रॉब्लम था कान में, तो मैं बहुत जगह गई, मुझे सुविधा नहीं मिली, लेकिन यहाँ पे आने के बाद बहुत मैडम ने अच्छे से चेक किया, मुझे बहुत अच्छी सुविधा मिली यहाँ पे। आप भी आइए यहाँ पे। Perfect.